जब ब्रह्म परिवर्तन हुआ वो बाहर खड़े थे। एक उनको साउंड आया, एक झन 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 झन, एक स्मेल भी आया। तो बोले क्या हो रहा है, वो बहुत बड़े उपासक हैं वहाँ उनके, वो जो विश्वेश्वरी है। तो तब उनको पता चल गया। उसके बाद एक बूढ़ा आदमी आया, दौड़ दौड़ के आया, बोला कि विश्वेश्वरी आ रहे हैं, चल चले जा चले जा चले जाओ, क्योंकि अगर कोई देख लेता है वो बहुत ही मतलब फ्यूरियस है, कुछ भी कर देंगे, मतलब तंत्र के अधीश्वरी देवी है वो।